हाँ जी सत श्री अकाल जी। यू मी एंड आई इन्हें काफ़ी कमेंट छड्डे आ, पता नहीं कुड़ी आ कि मुंडा आ। चलो गल ये आ भी मैं एक गल तुहानूं दस्सां, तुसीं कहंदे ट्रकिंग च रिस्पैक्ट नहीं हैगी वगैरह वगैरह, ते फिर बड़ियां कुछ कहा वा। पहलां तुसीं आईडी बनाई यू मी एंड आई कि तुसीं अपने आप च ही आ, ते फिर लोकां दी फिक्र कातों? पहला आंसर तो मेरा यही आ। ते दूजा आंसर मेरा यह आ ते सही आ, रिस्पैक्ट है ना जिहड़ी ਉਹਦੀ ਕੋਈ वैल्यू नहीं गी, तो वह चीप लोगों को एक्सपैक्ट नहीं की जा सकती। सो आई डोंट एक्सपैक्ट रिस्पैक्ट फ्रॉम एवरीवन, तो ना ही किसी को करनी चाहिए है। इज्जत आ जी हरेक कोलों नहीं तुसी मंग सकते, ठीक है ना भी हरेक जना एक्सपैक्ट नहीं करते हरेक जना तेरी इज्जत करे, क्योंकि लोग बहुत नलैक वाकई घटिया लोग जिहड़े ना उन्हां कोलों तुसी इज्जत की आस नहीं रख सकते। आई होप कि तेनों सैटिस्फैक्शन वाला आंसर मिल गया होवे।